आखिर क्यों पुरी के जगन्नाथ मंदिर के ऊपर से कभी कोई पक्षी या फिर हवाई जहाज नहीं उड़ता। दोस्तों कहा जाता है कि इस मंदिर का हर रहस्य विज्ञान को भी चुनौती देता है। यहाँ का पकाया गया प्रसाद ना कभी कम पड़ता है और ना ही कभी ज्यादा होता है। मंदिर के शिखर पर लगे हुए सुदर्शन चक्र को आप चाहे जहाँ से भी देखें, ये हमेशा आपकी ओर ही दिखाई देगा। और जैसे ही आप लोग इस मंदिर के भीतर प्रवेश करते हो तो बाहर समुद्र की आवाज एकदम से गायब हो जाती है। और आखिर में सवाल यही उठता है कि आखिर क्यों इस मंदिर के रहस्यों का जवाब आज तक किसी को नहीं मिला। क्या यह भगवान की लीला है या खो चुका कोई प्राचीन विज्ञान। बाकी अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आए तो कमेंट में एक बार जय जगन्नाथ जरूर से लिख कर जाना।